प्रतिमा's लाइफ एंड लिविंग और मैं हूँ प्रतिमा। आज मैं अपने किचन में खड़ी हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। मैं अपने किचन में सामान कहाँ कहाँ रखती हूँ आज मैं आपको बताऊँगी, लेकिन पूरा एक साथ बताना थोड़ा सा मुश्किल है। तो जहाँ मैं अपना स्नैक्स आइटम रखती हूँ वो यूनिट मैं आपको दिखाऊँगी। फ्रेंड्स, हम लोग अपने किचन में बहुत सारा सामान रखते हैं, जैसे कि ग्रॉसरी आइटम्स, डेयरी प्रोडक्ट्स और उसके साथ साथ हमारे अप्लायंसेस भी रहते हैं। तो किचन एक ऐसा एरिया होता है जो काफ़ी ओवरलोडेड रहता है। तो अगर हम उसे बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज रखें, जो स्नैक्स आइटम है या ग्रॉसरी आइटम्स हैं, दाल, चावल, शक्कर या फिर जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, उन सब की अपनी अपनी एक जगह बना लें, तो घर में जितने भी मेंबर्स हमारे घर में रहते हैं उनको बहुत इजी होता है वो सामान ढूंढना। तो मैं कैसे अपने स्नैक्स आइटम या ग्रॉसरी आइटम्स को रखती हूँ वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा ना हो जाए, इसलिए मैं सिर्फ स्नैक्स आइटम का स्नैक्स कॉर्नर जो है मेरे घर में वो मैं आपको आज दिखाने वाली हूँ। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, माइक्रोवेव के नीचे सबसे पहला जो शेल्फ है उसमें दो बास्केट आप देख सकते हैं रखी हैं। एक तरफ मैं नमकीन रखती हूँ, एक तरफ मैं कुकीज़ और बिस्किट्स रखती हूँ। तो नमकीन आप जैसे कि देख रहे हैं कि काफ़ी सारे पैक्स हैं, फली दाने हैं, इसमें सोया चंक्स हैं, हींग चना है, ये सारे पैक्ड फूड रखती हूँ ताकि कभी भी बाहर जाऊँ तो इसमें से निकाल के तुरंत अपने पर्स में डाल के ले जा सकूँ, या कभी मैं नहीं हूँ घर में तो मेरी बेटी निकाल के अपने आप खा सके। और इसमें मैं कुछ कुकीज़ रखती हूँ, जैसे लिटिल हार्ट्स है, नाइस है, इस टाइप के जो बिस्किट्स, कुकीज़, मोनाको वगैरह वो उसे चाहिए होते हैं तो वो यहाँ से ले लेती है। पीछे भी बास्केट रखी हुई है। पीछे मैं जो भी डबल पैक्स आते हैं, जैसे नाइस के मैंने 2 लिए हैं तो एक मैं इधर रखती हूँ, एक मैं पीछे रख देती हूँ। जब यहाँ वाला ख़त्म हो जाता है तो पीछे से फिर मैं आगे रख लेती हूँ। तो इस तरीके से ऊपर वाला मेरा शेल्फ रखा रहता है। पीछे मैंने सिल्वर फॉइल रखी हुई है, कुछ भी पैक करके ले जाना रहता है तो मैं यहाँ से ग्रैब कर लेती हूँ। तो ये है मेरा फर्स्ट शेल्फ। इसके नीचे अब सेकंड शेल्फ में आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, बिस्किट नमकीन के नीचे वाला जो शेल्फ है यहाँ पर मैं अपने फ्रूट्स रखती हूँ। कुछ फ्रूट्स मैं यहाँ रखती हूँ, कुछ फ्रिज में रखना पड़ता है क्योंकि सारे बाहर नहीं रख सकते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो 2-4 दिन के जो फ्रूट्स होते हैं वो मैं इसमें रखती हूँ। वैसे भी फ्रिज से तुरंत निकाल कर फ्रूट्स खाना अच्छा नहीं होता हेल्थ के लिए, तो इसलिए मैं यहाँ पर कुछ सिलेक्टेड फ्रूट्स रखती हूँ इस तरह से, जो 3-4 दिन में हम लोग ख़त्म कर देते हैं। तो ये जो बड़ी बास्केट है इसके ऊपर लिड है, आप देख सकते हैं, और इसके अंदर जो है मैं कुछ नूडल्स रखती हूँ। कभी कभार जब मेरी बेटी बहुत ज़िद करती है तो उसके भी लिमिटेड रखती हूँ मैं, 2-3 पैक रखे, मखाने वगैरह रखे। तो इस टाइप की चीज़ें मैं इस बास्केट में रखती हूँ। जब वो बहुत ही मुझे इंसिस्ट करती है ये सब चीज़ें बनाने के लिए तो ही मैं उसको ये बनाकर देती हूँ। महीने में 1-आध बार ही मैं उसको जो मैगी या नूडल्स वगैरह हैं वो बनाकर देती हूँ। कि मोस्ट ऑफ द टाइम मैं अगर वो नूडल्स की ज़िद करती है तो हक्का नूडल्स ही बनाती हूँ, जिसमें हम बहुत सारे वेजीज डाल सकते हैं। तो ये मेरा फ्रूट्स का पार्ट है जहाँ पे मैं फ्रूट्स रखती हूँ। बीच में आप देख रहे हैं ये है शहद में भीगे हुए आंवले। मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये मैंने हर्बल मेला जो लगता है वहाँ से लिया था। तो ये बहुत ही अच्छा होता है खाने के लिए, और आंवला तो आप जानते ही हैं काफ़ी हेल्दी होता है। तो ये भी मैं यहीं रखती हूँ ताकि सबको इजीली मिल जाए, और इसे हम बाहर मतलब रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं, इसलिए मैं इसे बाहर रखती हूँ। पीछे वाला शेल्फ आप देख रहे हैं ये नमकीन है, और उसके पीछे मैं रखती हूँ कॉर्नफ्लेक्स। जब भी मैं श्रेया को शाम के टाइम कभी दूध या फिर सुबह दूध दे देती हूँ तो उसमें कॉर्नफ्लेक्स वगैरह डाल देती हूँ, या कभी वो भी खुद माइक्रोवेव में अपना दूध गर्म कर लेती है, या वो आजकल तो गैस पे भी करने लग गई है।
तो बस वो इजीली यहाँ से कॉर्नफ्लेक्स निकालती है और उसमें डालती है और खा लेती है। तो उसे हर बार मुझे बुलाने की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ही कर लेती है। नेक्स्ट जो आप बास्केट देख रहे हैं, इसके ऊपर मैं चपाती का बॉक्स रखती हूँ और यहाँ पर टोस्ट रखती हूँ मैं, जो हम लोग मॉर्निंग के टाइम खाते हैं। तो ये वाला जो बॉक्स है, इसमें टोस्ट मैं पैक्ड रखती हूँ। जो मैंने खोल लिए हैं टोस्ट, वो मैं इस नीचे जो मेरी एक अलमीरा दी है छोटी सी कवर्ड, वो उसमें मैं उसको रखती हूँ, खोल कर रखती हूँ। बाकी जो पैक्ड रहता है वो उसके अंदर रहता है। तो चलिए अब नीचे वाला शेल्फ मैं आपको दिखाती हूँ। नीचे वाले शेल्फ में सबसे पहले इधर से शुरू करें अगर हम, तो ये है चोकोस, जो मेरी बेटी को बहुत पसंद है और वो कॉर्नफ्लेक्स और चोकोस को मिक्स करके मिल्क में खाती है। तो सबसे पहले ये बॉक्स में मैं चोकोस रखती हूँ और इसमें बेक्ड कुकीज़ हैं, काफ़ी ख़त्म हो गए, थोड़े से बचे हैं। और ये है मखाने, जो मेरी बेटी को बहुत पसंद है। इसको मैं घी में फ्राई करके उसे नमक डाल के देती हूँ कि जैसे ही ये हाफ होता है तो मैं पीछे जो इसका बड़ा पैक रखा है उसको रीफ़िल कर देती हूँ, और जब बड़ा पैक ख़त्म हो जाता है तो मैं बाज़ार से तुरंत ले आती हूँ ताकि ये चीज़ ख़त्म ना हो। और इसमें चने रहते हैं जो मेरे हस्बैंड अक्सर खाते हैं, और इसमें कुछ नमकीन छोटे छोटे बिस्किट्स होते हैं वो हैं। और पीछे जो आप एक बास्केट देख रहे हैं, ये आपको दिख रही होगी, इसके अंदर मैं सारी चीज़ों के जो मैंने खोले हैं उनको मैं सील करके अंदर रख देती, फिल कर देती हूँ। तो इस तरीके से इधर मैं ये सारा सामान रखती हूँ। नेक्स्ट जो आप ब्लू कलर का बॉक्स देख रहे हैं, ये इसमें मैं सारे फ्राइम्स रखती हूँ जो मैं कभी कभी अपनी बेटी को तल कर देती हूँ। ये देखिए यहाँ, और ये भी कभी हम लोग शाम के टाइम चाय वाय के साथ इसको ले लेते हैं। अब इस तरफ अगर हम देखें तो ये है एक बॉक्स जिसमें मैं लड्डू रखती हूँ। ये मैंने खुद बनाया है लड्डू, और ये जो है ये मैं कुछ निकाल के रखती हूँ बाहर। ये बाहर रखने से ख़राब नहीं होते हैं। अभी विंटर का सीज़न है तो मैं इजीली इसको बाहर रख लेती हूँ। वैसे मैं इसे फ्रिज में रखती हूँ। ज़्यादा बनाए हुए हैं तो कुछ तो मैंने फ्रिज में रखे हैं, कुछ मैंने बाहर रखे हैं। जो नेक्स्ट आप बॉक्स देख रहे हैं, इसके अंदर टोस्ट है, जैसे कि मैंने अभी बताया था। ऊपर वाली बास्केट में मैंने टोस्ट रखे हैं पैक, तो ये ओपन वाले जो टोस्ट हैं वो मैंने इसके अंदर रखे हैं, और जैसे ये खाली होते हैं तो वापस मैं इसमें भर देती हूँ। इसके बाद जो आप ये बॉक्स देख रहे हैं, इसके अंदर मैं ये चिक्की रखती हूँ, गुड़ और फलीदाने की, और ये बहुत ही हेल्दी होता है। जब भी कभी भूख लगती है तो बच्चे अगर इस टाइप की चीज़ें खाते हैं तो बहुत हेल्दी होता है। पीछे आप देख रहे हैं ये एक ऐसा बॉक्स है, इसको मैंने रैपिंग पेपर से रैप कर दिया ताकि ये थोड़ा सा अच्छा दिखे, क्योंकि इतने साइज़ का मुझे बास्केट नहीं मिल रहा था जो स्क्वायर शेप का हो। तो मैंने ये कार्डबोर्ड का बॉक्स लिया और इसको रैप कर दिया। इसके अंदर मैं प्लेन नूडल्स रखती हूँ। हक्का नूडल्स जब भी बनाती हूँ तो मैं यहाँ से निकाल के बना लेती हूँ, और इसी तरीके से ये वाला शेल्फ मैं अरेंज करके रखती हूँ। ऊपर का जो पार्ट है यहाँ पर मैं स्पाइस रैक रखती हूँ, जैसे स्नैक्स से कोई रिलेशन नहीं है, बट फिर भी मैंने सोचा आपको ये पार्ट भी दिखाऊं। माइक्रोवेव के नीचे मैंने ये सब सामान क्यों रखा, उसका रीज़न ये है कि इतनी कॉम्पैक्ट जगह में मेरा जो क्रॉकरी है कांच का, जो मैं माइक्रोवेव में यूज़ करती हूँ, वो सब नहीं बनता है। तो मैंने सोचा इसको क्यों ना मैं स्नैक्स कॉर्नर बनाऊँ। ऊपर हम देखेंगे ये एक दो आप कंटेनर देख रहे हैं, तो इसमें मैं रखती हूँ कुछ टॉफ़ीज़ इस तरीके से। और ये वैसे टॉफ़ीज़ तो मेरी बेटी कम ही खाती है, बहुत ही कम, कभी उसकी इच्छा होती है तो लेती है, अदरवाइज़ ये यहाँ रखी रहती है। और इसमें मैं एक नोटपैड रखती हूँ, पेन रखती हूँ। जब भी कुछ ख़त्म होता है तो मैं इसे तुरंत लिख लेती हूँ और बाज़ार से जाकर इसे ले आती हूँ। फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट्स, खजूर, एग्स, ब्रेड, ये सब मैं फ्रिज में रखती हूँ, क्योंकि बाहर रखने से वो ख़राब हो जाते हैं। ड्राई फ्रूट्स स्पेशली ख़राब हो जाते हैं, कीड़े पड़ जाते हैं। तो
तो वो भी मैं एक बॉक्स में अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखती हूँ। अगर आपने मेरा फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन वीडियो देखा है तो उसमें आपको पता होगा कि मैं किस तरीके से रखती हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने ये आपको वीडियो इसलिए शेयर की ताकि मैं आपको ये बता सकूँ अगर आप स्नैक्स का आइटम या ग्रॉसरी आइटम पर्टिकुलरली हर चीज़ का आप अलग अलग जगह बना दें, जैसे कि आप दाल चावल की जगह अलग बना दें, स्नैक्स की स्पेशली जगह अलग बना दें, तो छोटी छोटी चीज़ों के लिए आपको बच्चों को देने के लिए या हस्बैंड को देने के लिए उठना नहीं पड़ेगा। होता है ना, कई बार बच्चे मांगते हैं हमें ये दे दो, हमें वो दे दो, तो हम बोल सकते हैं कि आप जाओ बेटा किचन में और ये यहाँ रखा है ले लो। तो अब तो मेरी बेटी को इतनी आदत पड़ गई है कि वो आती है, उसको मालूम है उसकी चीज़ें कहाँ रखी हुई है, वो आती है, उठाती है, खाती है और चली जाती है। मुझे उसको हर छोटी छोटी चीज़ को देने के लिए उठना नहीं पड़ता। सो फ्रेंड्स, होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।